See, again, if you're calling him a beast, so he's like a saint in a movie. That's it. Yeah, my name is Aishwar. So if I can have a name, Aishwar. So why not John Day? So Ilya, it's just a name. It's just a name. Name of a it person. rhymes with Wednesday. No, nothing, nothing, nothing. I just, honestly speaking, I just went by the sound of it. It sounds like some old scotch or some power to it. That's it. Ilyana, what's your role in this movie? Sorry? Ilyana. What is your character playing this movie? I play a mysterious woman who has a dark past and no future. Is this your Is that first? Hindi? Yeah. Speak in Hindi. Sorry? Can you speak in Hindi? हाँ बिल्कुल. तो मेरे कैरेक्टर जो हैं उसकी बहुत एक डार्क पास्ट है और कोई फ्यूचर नहीं. रणदीप रणदीप देयर आर लॉट ऑफ रूमर्स गोइंग अराउंड. देयर हैव बीन रूमर्स या या ओके या सॉरी या ओके यस देयर हैव बीन रूमर्स या There have been rumors that you had a breakup with your girlfriend and also that you have your commitment. What's your name, love? Abira. Huh? Abira. Abira? Yes. Hi. Hi. मेरे पिक्चर में गर्लफ्रेंड बहुत ही खूबसूरत गर्लफ्रेंड मेरे साथ खड़ी है. अगर आप इसके बारे में कुछ पूछना चाहें तो बेहतर होगा. But we all want to know, like everybody wants to know. Yeah, but I don't want to tell. But you know, you're a star, and people do talk about it. So, so talk about it. No, are you commitment phobic? None of your business, first of all, and secondly, I think I would really appreciate it if we stick to the movie John Day. We'll have another conference about my love life and the matters of my heart and who am I seeing and who am I not. But this platform I want to use for John Day. Hi, Randy. Hi. Yeah, Tanya here. There was somebody who doesn't sound like interested in my love life. No. Hi, Tanya. Hi, Randy. रणदीप, जैसे कि आपका आपका फिल्म में डायलॉग है, कमजोरी इंसान की सबसे बड़ी बीमारी है जी. तो रणदीप, आपकी रियल लाइफ में आपकी सबसे बड़ी कमजोरी क्या है? मेरे ख्याल से घोड़े. वो वाला घोड़ा नहीं, वो वाला घोड़ा. और अगर आपका मैं क्वेश्चन का आंसर उनके लिए भी दूं तो शायद घोड़े की वजह घोड़ियां बोलना चाहिए. रणदीप जी, अ काइंड ऑफ फिल्म यू आर चूजिंग नाउडेज, जो भी आ रही है आपकी फिल्में, इसके बाद भी एक फिल्म जो आप कर रहे हैं बैड, इट्स यू नो समहाउ इंस्पायर फ्रॉम चार्ल्स शोब्रास. सो क्या दिमाग में रहता है जब यू आर चूजिंग अ फिल्म? मतलब व्हाट वाज द फर्स्ट थिंग इन योर माइंड व्हेन यू साइनिंग एनी फिल्म? फर्स्ट थिंग दैट कम्स टू माय माइंड इज दैट इफ आई डू नॉट डू दिस पर्टिकुलर रोल, वुड आई लूज आउट ऑन समथिंग, एन एक्सपीरियंस ऑफ ईदर वर्किंग विद समबडी or experiencing that character. That usually leads to me to choose these roles. And I, in real life, am not a very, you know, a simple person, and nobody is, in fact. So I like to choose roles which are a bit complicated, which involve a bit of play, which involve doing things on screen which probably other actors would not do. That's a big part of a USP for me to choose a role. And I think with John Day, I have done things in this movie that I probably wouldn't have thought of doing in real life or in any other movie. When I was telling the story of John Day to my friend who knows Aishwar for a long time, and I said, this is the story, and it's pretty dark, he says, yeah, Aishwar bachpan se hi dark hai, as you can see. So probably need some fairness creams, or I need to do another movie. Yeah? Randeep, you're straight. Yeah. Straight, yeah. Randeep, it is Independence Day tomorrow, so like, you know, do you really think as a citizen of India... Independence Day or John Day? What is it tomorrow? Well, it is Independence Day and John Day as well. But then if we stick to Independence Day, like, do you think that being a citizen of India somewhere in modern India has fulfilled the dreams that our, you know, ancestors had? I can hardly tell you about my own dreams and their fulfillment. I don't know whether I can make a statement on the country as a whole. But we are definitely moving along. And I think... I would like to be a pessimist when it comes to all this. Either you are proved right, or you're pleasantly surprised. Either way, I think we should be doing okay. Randeep. Yes. Yes, sir. ये बुलंद आवाज कहाँ से आ रही है? हाँ, बस ये हरियाणवी आवाज है ना. अरे वाह. Actually, एक तो कॉम का असर.
वही वो लड़की को शायद समझ में नहीं आया जब मैंने उसको उसके रिलेशनशिप का उत्तर दिया कि मेरे को बताने की कोई जरूरत नहीं, उसको समझ में नहीं आया कि ज्यादा उंगली मत करो। बिल्कुल सही सही जवाब था वो। तो एक तो कॉम का असर, दूसरे इस तरह के रोल जो है वो पहले भी शेड आ चुके हैं और इस तरह के रोल में रणदीप बहुत ज्यादा जमते हैं, तो मेरे ख्याल से इसमें इस रोल में कुछ ज्यादा कुछ एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ी। हाँ, इसमें एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ी क्योंकि इसके अंदर एक एक बचपन का सदमा है जो कि ये इंसान साथ में लेके घूम रहा है और उसको अपनी लाइफ में रिकग्नाइज करना और उसको इमेजिन करना, और जो एक जिन लोगों को आप सबसे ज्यादा ट्रस्ट करते हैं और प्यार करते हैं जब वो आपको धोखा देते हैं तो आप पे क्या बीतती है और उस बीते पे आप कैसे चुकाते हो, वो मेरे ख्याल से मेरे लिए इस पिक्चर में एक नई चीज थी। अच्छा, अभी तक जैसा बताया आपने 13 साल आप नसीर साहब के साथ जी काफी कुछ सीखा उनसे, कई साथ फिल्म भी की उनसे, मैं ज्यादा प्लेजेंट हूँ। हाँ, ये इसमें बिल्कुल आमने सामने हैं आप जी। मेरे ख्याल से एक दूसरे पे हावी होने का ज्यादा कोशिश लग रही है, इसमें ट्रेलर से भी पता लग रहा है, तो लग रहा है कि चेला बराबर आने की कोशिश में। जी नहीं, मैं उनके बराबर आ नहीं सकता हूँ पहली चीज, क्योंकि जो उनका एक्सपीरियंस है वो हमेशा मुझसे ज्यादा रहेगा, जो उनकी जो डेडिकेशन है और जो उनके अंदर जो बात है वो मेरे अंदर नहीं है। कल को अगर नसीर साहब मैं बनना चाहूँ तो वो भी पॉसिबल नहीं होगा, हम अलग अलग इंडिविजुअल है। हाँ, उनके जो प्रिंसिपल्स हैं एक्टिंग की तरफ, इसमें सबसे ज्यादा बड़ा प्रिंसिपल है अपने रोल की तरफ मेहनत करना, अपने रोल की तरफ डेडिकेटेड रहना, उसमें मैं चाहूंगा कि मैं उन पे हावी हो जाऊं, पर उसके अलावा एक रोल में कोई भी एक्टर दूसरे एक्टर पे हावी नहीं हो सकता है अनलेस कि दोनों एक्टर सेम रोल कर रहे हों। रणदीप, बिकॉज यू आर मेंशनिंग इट ओवर एंड ओवर अगेन व्हाट आई आस्क्ड, आई जस्ट वांट टू से इट्स आवर बिजनेस एंड इट इज शोबिज, सो यू नो यू कैन नॉट इग्नोर इट, जस्ट गेट यूज्ड टू इट। या, बट आई चूज नॉट टू आंसर इट, इट्स माय प्रेरोगेटिव। आई एम नॉट सॉरी टू ऑफेंड यू माय लवली। जहाँ धोखे की बात कर रहे थे, अरे ये तो कोई डेंजरस आ गया कोई, ये तो मतलब कोई पुराने कहीं कारतूस पुराने। जहाँ धोखे की बात कर रहे, बिना धोखे की जिंदगी आगे बढ़ती नहीं है। जी बिल्कुल, तो अभी मैंने उनको धोखा दिया ना। नहीं, ये धोखा तो बहुत ही माइनर सा है। सही मायने में, सही मायने में कभी जो धोखा दिया हो तो बता, मिला हो किससे, कब और क्या सीखा हो बताना चाहेंगे? देखिए, लाइट चली गई। क्या धोखा दिया है लाइट ने मैडम? जितने का बजट है भाई? लाइट से बोलिए ना। हाँ जी, लाइफ में ऐसे काफी धोखे होते हैं जो कि आपको ओके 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 ओके, मैं आपके लिए गाना गा देता हूँ। नहीं नहीं, मजाक कर, सॉरी। होता है कि आप मुझसे वन ऑन वन कभी इंटरव्यू करें तो मैं आपके आप सिर्फ आपके लिए अपनी पर्सनल लाइफ की किताबें खोलने के लिए तैयार हूं। डेस्ट इन लाइफ योर एक्सपीरियंस एंड व्हाट हैव यू लर्न फ्रॉम इट, लाइक यू नो, नॉट टॉकिंग अबाउट टुडे, इट कुड बी एनी टाइम। मेरे पेरेंट्स बाहर काम करते थे मिडिल ईस्ट कंट्रीज में, मेरे फादर डॉक्टर हैं, तो वो मुझे मेरी नानी के पास छोड़ के चले गए थे। इसलिए गए थे ताकि वो वहाँ पे पैसे कमा के मेरी एजुकेशन और मेरा पालन पोषण अच्छी तरीके से कर पाए, पर चूंकि वो मुझे छोड़ के चले गए थे और मैं बहुत छोटी उम्र का था, तो बहुत सालों तक कहीं ना कहीं